सारस पक्षी के संवर्धन के लिए जिला प्रशासन ने कई कदम उठाए। इसके बावजूद हादसों में इनकी मौत का सिलसिला जारी है। गोंदिया को पहचान दिलाने वाले इस जिले में घट रहे सारस पक्षियों की संख्या से पक्षी प्रेमी चिंतित है। वैसे तो भंडारा के कुछ क्षेत्रों में भी सारस दिखाई पड़ते हैं, लेकिन गोंदिया तहसील के परसवाड़ा और झिलमिली में सारस का अधिवास है।